मेट्रो सिटीज में पिकअप ट्रक्स चलाने वाले लोग सुखी हैं? क्या ये आपकी प्राइमरी कार हो सकती है? हाइलक्स जैसा पिकअप ट्रक लेने का मेन रीजन इसकी रोड प्रेजेंस है। तो जो इसे रोड पे रिस्पेक्ट मिलती है, दैट नो वन वांट्स टू मेस विद यू, वो फील बहुत ओवरवेलमिंग है। एंड देन यू हैव अनलिमिटेड मॉड्स टू एक्सप्लोर। और साथ ही आपको पता है कि खराब रोड्स और वाटर लॉगिंग आपको तंग नहीं कर सकते, सो यू आर टेंशन फ्री। इसका केबिन भी वेल अपॉइंटेड है, सो यू डोंट फील लाइक सिटिंग इन अ ट्रक और अ मेड टू अ कॉस्ट एसयूवी। डुअल जोन ऑटो एसी, रियर एसी वेंट्स, टिल्ट एंड टेलेस्कोपिक स्टीयरिंग एडजस्टमेंट, पावर ड्राइवर सीट, वन टच अप डाउन पावर विंडोज, क्रूज कंट्रोल, लेदर अपहोल्स्ट्री, मल्टी